الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگ اور دوستو اللہ رب العزت والجلال کا احسان ہے کرم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنے پاک گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو باتیں ابھی کہی جائیں گی یہ اسلامی سال کا نیا مہینہ شروع ہو چکا ہے اسلامی سال کے نئے مہینے کا آغاز ہو چکا ہے یعنی محرم الحرام شروع ہو چکا ہے جس کی آج 5 تاریخ ہے اور وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور وقت کا تیزی سے گزرنا یہ قیامت کی علامات میں سے ہے ہم اور آپ اس بات کو محسوس بھی کرتے ہیں کہ وقت کتنی تیزی سے گزر رہا ہے تو یہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے جس کو ہم اور آپ محرم الحرام کہتے ہیں اور وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سال ایسے گزرے گا جیسے مہینہ گزرتا ہے اور مہینہ ایسے گزرے گا جیسے کہ ہفتہ گزرتا ہے ہفتہ ایسے گزرے گا جیسے کہ دن گزرتا ہے اور دن ایسے گزرے گا جیسے کہ گھنٹہ گزرتا ہے اور گھنٹہ ایسے گزرے گا جیسے کہ ایک چنگاری ادھر سے ادھر چلی جاتی ہے تو اتنی تیزی سے وقت گزر رہا ہے جس کا پتہ نہیں چلتا ہے تو وقت بڑی قیمتی چیز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے اس لیے ہمیں وقت کی قدر کرنی چاہیے ہر انسان کو چاہیے کہ جب زندگی کا ایک سال مکمل ہو گیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اپنے گزرے ہوئے سال کا جائزہ لے کہ اس کا سال کیسا گزرا ہے اس کی پچھلی زندگی کیسی گزری ہے اس نے پچھلے سال کیا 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 ہے کیا آخرت کے لیے کچھ جمع کیا ہے آخرت کے لیے کچھ تیار کیا ہے آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر کے رکھا ہے اگر پچھلی زندگی اچھی گزری ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اگر اچھی نہیں گزری ہے تو توبہ استغفار کرے اور آئندہ زندگی کو بہتر سے بہتر گزارنے کا عہد کرے ارادہ کرے یہ ہے سال کے آنے جانے کا پیغام یہ سال جو ہوتے ہیں یہ منانے کے نہیں ہوتے ہیں کہ سال آیا ہم نے خوشی منا لی سال آیا ہم نے کوئی پروگرام کر لیا یہ سال ہمیں سبق دیتے ہیں کہ دیکھو تمہاری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا ہے تمہاری زندگی میں ایک سال کم پڑ گیا ہے تم قبر کے قریب جا رہے ہو حشر کے قریب جا رہے ہو میدان محشر کے قریب جا رہے ہو تمہاری زندگی کم پڑ رہی ہے اور تم آخرت کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہو یہ جو دن گزر رہے ہیں یہ جو سال گزر رہے ہیں اس میں ہمارے لیے پیغام ہے کہ اے انسانوں سبق حاصل کرو کہ ایک سال گزر گیا یہ بھی سال گزر جائے گا دوسرا سال تیسرا سال جتنے سال آتے چلے جائیں گے گزرتے چلے جائیں گے تمہاری زندگی مختصر ہوتی چلی جائے گی اس لیے تم آخرت کی تیاری کر لو اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو تمہیں وقت دیا ہے اس کی قدر کر لو اور یہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے تو اسلامی سال کا آغاز ہوا ہے اسلامی سال کی شروعات ہوئی ہے اسلامی سال کی شروعات کب سے ہوئی نئے اسلامی سال کا کیلنڈر کس طرح تیار کیا گیا کب تیار کیا گیا کس نے تیار کیا بہت سے لوگوں کو معلوم بھی ہوگا بہت سے لوگوں کو نہیں بھی معلوم ہوگا ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک تحریر آئی ایک خط آیا اس میں شعبان کا مہینہ لکھا ہوا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ یہ شعبان کون سا شعبان ہے پچھلے سال کا شعبان ہے یا اس سال کا شعبان ہے کون سا شعبان مراد ہے
क्योंकि इसमें कोई तारीख कोई संत तो पड़ा हुआ नहीं था। चुनांचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अकाबिर सहाबा को बुलाया, बड़े बड़े सहाबा को बुलाया, मशवरा किया, मीटिंग की और फरमाया कि एक नए साल का, इस्लामी नए साल का आगाज़ होना चाहिए। हमें पता चले कि इस्लामी साल की शुरुआत कब से होती है, इस्लामी साल का आगाज़ कब से होता है, एक कैलेंडर तैयार करना चाहिए। और बाज़ रिवायतों में आता है कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक ख़त लिखा और फरमाया कि जब आप गवर्नरों के नाम, हाकिमों के नाम ख़त जारी फरमाते हैं, आप फरमान जारी फरमाते हैं, तो उसमें कोई तारीख और कोई सन लिखा हुआ नहीं होता है, तो पता नहीं चलता है कि आपने कब फरमान जारी किया और ये फरमान, ये ख़त कब हाकिमों के पास पहुँचा, कब गवर्नरों के पास पहुँचा, कुछ पता नहीं चलता है। इसलिए कि इस्लामी साल का आगाज़ होना चाहिए और इस्लामी साल का कैलेंडर तैयार होना चाहिए कि इस्लामी साल कब से शुरू होता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अकाबिर सहाबा को बुलाया, बड़े बड़े सहाबा को बुलाया, उनके सामने ये बात रखी, सारे के सारे सहाबा ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि हाँ, एक इस्लामी साल का कैलेंडर होना चाहिए ताकि हमें पता चले कि इस्लामी साल कब से शुरू किया जाए। तो सहाबा जमा हुए, मशवरा हुआ, सहाबा ने मुख्तलिफ राय दी, मुख्तलिफ राय आई, उनमें से चार राय ये आई। पहली राय आई कि इस्लामी साल की शुरुआत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के साल से शुरू की जाए, यानी जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत हुई थी, उसी साल से नए इस्लामी साल का आगाज़ किया जाए, ये मान लिया जाए कि यहाँ से इस्लामी साल का नया साल शुरू होता है। और दूसरी राय आई कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत मिली थी, आपको अल्लाह तबारक व तआला ने नबुव्वत से सरफराज फरमाया था, उस साल से इस्लामी साल का आगाज़ कर लिया जाए। और तीसरी राय आई कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से पर्दा फरमाया, आप इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए, उस साल को नए इस्लामी साल का पहला साल मान लिया जाए। और चौथी राय आई कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत फरमाई थी, उस साल से इस्लामी साल का आगाज़ कर दिया जाए। ये चार किस्म की राय आई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई थी, उस साल से इस्लामी नए साल का आगाज़ करना मुनासिब नहीं है, क्योंकि इसमें ईसाइयों से मुशाबहत है। ईसाई भी अपना साल उसी से शुरू करते हैं कि जिस साल ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी, उसी साल से वो भी अपने साल को नया साल मानते हैं, तो ये ईसाइयों से मुशाबहत है और हमें मुशाबहत से रोका गया, मना किया गया है। और दूसरी राय जो थी कि नबुव्वत के साल से इस्लामी साल का आगाज़ किया जाए, तो इसमें भी ये है कि इसमें भी कुछ इख्तिलाफ़ पाया जाता है कि किस सन में आपको नबुव्वत मिली थी। और तीसरी राय जो थी कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमाया था, उस साल से इस्लामी साल का आगाज़ कर लिया जाए, तो उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाया कि ये साल तो हम सब के लिए रंज का साल है, सदमे का साल है, इस साल से नए इस्लामी के साल की शुरुआत नहीं की जा सकती। जो चौथी राय थी कि जिस साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत फरमाई थी, फरमाया कि ये साल मुनासिब है, इस साल को नए इस्लामी साल के तौर पर मान लिया जाए तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। क्यों? क्योंकि हिजरत एक ऐसा अमल है कि जब हिजरत हुई तो उसी साल से मुसलमानों को इत्मीनान के साथ, चैन के साथ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने का मौका मिला। जब मक्कतुल मुकर्रमा से हिजरत करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए, सहाबा तशरीफ़ ले गए, तो ये ऐसा साल है कि यहीं से हक और बातिल के दरमियान फ़र्क वाज़ेह हो गया कि हक और बातिल क्या क्या है, और तमाम सहाबे कराम को इसी साल से इबादत करने का खुल्लम खुल्ला मौका मिला। और इसी साल मस्जिद नबवी की बुनियाद डाली गई, जो तमाम दुनिया का मरकज़ माना जाता है, वजूद इस्लाम का मरकज़ है। तो मुनासिब यह है कि हिजरत के साल को इस्लामी नए साल का पहला महीना शुमार किया जाए और इसकी शुरुआत मुहर्रमुल हराम से की जाए। तो यहाँ से इस्लामी साल का पहला साल शुरू होता है। तो ये मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है, जो बहुत ही अजमत वाला है, बहुत ही एहतराम वाला है। मुहर्रम के माने ही हैं हुरमत वाला,
हुरमत उसको कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने किसी चीज़ को इज्जत अता फरमाई हो, किसी चीज़ को बुलंदी अता फरमाई हो, किसी चीज़ को अजमत वाला बनाया हो। मुहर्रम के ये माना है। तो मुहर्रमुल हराम को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बुलंदी अता फरमाई है, बहुत अजमत अता फरमाई है, और ये अजमत बाद में नहीं आई। इस अजमत को, इस इज्जत को अल्लाह तबारक व तआला ने कब अता फरमाया था? जब अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन और आसमान को पैदा फरमाया, उसी वक्त इस माह मुहर्रम को अजमत अता फरमा दी थी। इन इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक अस्समावात वल अर्द मिन्हा अरबातुल हुरुम, कि अल्लाह तबारक व तआला ने 12 महीने बनाए हैं, उन 12 महीनों में 4 महीनों को अल्लाह तबारक व तआला ने उसी वक्त इज्जत अता फरमा दी थी जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान को और ज़मीन को पैदा फरमाया था। तो इसकी अजमत, इसकी इज्जत बाद में नहीं आई है। ज़मीन व आसमान को जब अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाया था, उसी वक्त से इस माह मोहतरम की इज्जत और इसकी बुलंदियाँ अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमा दी थी। क्यों? इसलिए कि इस माह मुहर्रम की निस्बत अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तरफ फरमाई है कि ये अल्लाह का महीना है। शहरुल्लाहिल मुहर्रम, ये मुहर्रम अल्लाह तबारक व तआला का महीना है। इसको ऐसे समझें जैसे कि बैतुल्लाह शरीफ है। बैतुल्लाह शरीफ ईंटों से बना हुआ है, पत्थर से बना हुआ है, और बाकी जो इमारतें हैं वो भी ईंटों और पत्थरों की बनी हुई हैं। तो अगर ज़ाहिरी तौर पर देखा जाए तो बैतुल्लाह में कोई हुस्न मौजूद नहीं है, कोई खूबसूरती मौजूद नहीं है ज़ाहिरी तौर पर। इसके अलावा जो इमारतें बहुत खूबसूरत खूबसूरत इमारतें हैं, उनका कोई जवाब नहीं है। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने उस बैतुल्लाह की निस्बत अपनी तरफ फरमा ली कि ये बैतुल्लाह है, ये अल्लाह का घर है, तो उसकी इज्जत इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई कि ये दुनिया की बाकी जो इमारतें हैं चाहे जितनी आलीशान हो उनकी कोई वक़ात और कोई इज्जत नहीं है। तो जिस चीज़ की निस्बत अल्लाह तबारक व तआला अपनी तरफ फरमा लेते हैं तो उसकी इज्जत बढ़ जाया करती है। यही हाल मुहर्रम के महीने का है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि यह मुहर्रम अल्लाह तबारक व तआला का महीना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहर्रम के फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। फरमाया अफजलुस्सियाम बाद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, कि रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रमुल हराम के रोज़े हैं जो अल्लाह तबारक व तआला का महीना है। इसी तरह एक दूसरी हदीस शरीफ में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुहर्रम में एक रोज़े का सवाब 30 रोज़ों के बराबर है। अगर कोई शख्स मुहर्रमुल हराम में एक रोज़ा रखता है तो उसको 30 रोज़ों का सवाब मिलता है। इतना बाज़वत ये महीना है। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखता है, आशूरा का रोज़ा रखता है, तो मुझे अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला उसके एक साल के गुनाह माफ़ फरमा देंगे। तो कितनी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने को अता फरमाई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत फरमा कर गए तो वहाँ यहूद के कुछ कबाइल आबाद थे, रहते थे, वो आशूरा का रोज़ा रखते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ये रोज़ा क्यों रखते हो? उन्होंने कहा कि आज ही के दिन बनी इसराइल को और मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से नजात मिली थी, इसलिए हम शुक्राने में ये रोज़ा रखते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तब तो हम इसके ज़्यादा मुस्तहिक कि हम रोज़ा रखें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे इकराम से फरमाया कि अगर मैं अगले साल ज़िंदा रहा तो 2 रोज़े रखूँगा, एक रोज़ा नहीं 2 रोज़े रखूँगा, 9-10 का रोज़ा या 10 और 11 का रोज़ा। और फरमाया कि तुम यहूदियों की मुशाबहत से बचना, दूसरों की मुशाबहत से बचना, अगर वो एक रोज़ा रखते हैं तो तुम 2 रोज़े रखना। इसीलिए मुस्तहब अमल ये है कि माह मुहर्रम में आशूरा का जो 10 तारीख है उसको रोज़ा जो रखे तो उसके लिए मुस्तहब अमल ये है कि उसके साथ में एक रोज़ा और मिला ले, 10 के साथ में नवीं तारीख का रख ले या 11वीं तारीख का रख ले। तो इस रोज़े की बहुत अहम फजीलत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके एक साल के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। और ये रोज़ा कोई फ़र्ज़ और वाजिब नहीं है, मुस्ताब है, बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा अगर कोई रखता है, अगर कोई नहीं रखता है तो कोई बात नहीं है, फ़र्ज़ और वाजिब रोज़ा नहीं है। तो इस माह मुहर्रम को अल्लाह तबारक व तआला ने इतना तकद्दस वाला, इतना अजमत वाला बनाया है। और इस माह मुहर्रम की फजीलत किसी की शहादत से नहीं हुई है।
यह भी बात जहन में रखें, बाद लोग समझते हैं कि सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का जो वाकया पेश आया है उस वाकये की वजह से इस मुहर्रम को फजीलत हासिल है। ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने तो सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को इस बाबरकत महीने में कबूल फरमाया है, उनकी शहादत को कबूल फरमाया है। यह उनके लिए अजमत की बात है, सआदत की बात है। यकीनन हज़रत सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का जो वाकया है बड़ा अलमनाक वाकया है, तारीख का बदतरीन वाकया है। तो किसी की शहादत की वजह से ये मुहर्रम का महीना आज़मत वाला नहीं है। इस माह मुहर्रम को अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन व आसमान को जब पैदा किया था उसी वक्त फरमा दिया था कि ये मुहतरम महीना है, आज़मत वाला महीना है, इज़्ज़त वाला महीना है। और इस माह मुहर्रम के हवाले से लोग सोचते हैं कि इस माह मुहर्रम में लोग शादी ब्याह नहीं करते हैं, कोई प्रोग्राम कोई तकरीब नहीं करते हैं। वो समझते हैं कि अगर कोई शादी ब्याह किया गया या कोई प्रोग्राम किया गया तो वो नाकिस रहेगा, उससे नुकसान होगा। हालांकि हज़रत सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इसी माह मुबारक के अंदर हुआ था, और ख़ुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इसी महीने के अंदर हुआ था। आप बताइए कि इन दोनों जोड़ियों से बेहतर किसी की जोड़ी हो सकती है? तो ये सब इन चीज़ों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। जो हमारे दरमियान कुछ बातें दूसरों की सोहबत में बैठने की वजह से राइज हो गई हैं, इनका शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत तो ये है कि हम उनके नक्शे कदम पर चलें। हज़रत सैयदा हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत तो ये है कि हम उनका उसवा अपनाएं, हम उनका तरीक़ा अपनाएं, हम उनकी सीरत को अपनाएं, हम उनकी ज़िंदगी को देखें कि उन्होंने कैसी ज़िंदगी गुजारी है। क्या वो इसी तरीके से नमाज छोड़ते थे जिस तरीके से आज हम नमाज छोड़ रहे हैं? क्या वो इसी तरीके से अपनी शक्ल सूरत बनाए हुए थे जिस तरीके से आज हमारी शक्ल सूरत है? क्या उन्होंने इसी तरीके से ज़िंदगी गुजारी है जिस तरीके से हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं? नहीं, वो तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत पर अमल करने वाले थे, इस्लाम के एक एक अमल पर जान देने वाले थे। इसीलिए तो वो जान दे गए, नमाज में नमाजें पढ़ते रहे लेकिन जानें कुर्बान होती रहीं। तो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत ये नहीं है कि हम गरेबान फाड़ें, हम अपने जिस्म को ज़ख्मी करें, हम मातम करें, हम रोएं चिल्लाएं चीखें, ये हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत नहीं है। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत ये है कि हम उनका उसवा अपनाएं, उनके तरीक़े पर चलें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हमारा ऐसे लोगों से कोई वास्ता नहीं है जो गरीबान को फाड़ने वाले हों, जो अपने रुखसार पर मारने वाले हों, जो ज़माने जाहिलियत की तरह चीखों पुकार करने वाले हों, अपने जिस्म को ज़ख्मी करने वाले हों, ढोल और ताशा बजाने वालों हों, ऐसे लोगों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। और हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए आए थे, नोहा खानी को ख़त्म करने के लिए आए थे, मरसिया खानी को ख़त्म करने के लिए आए थे, ढोल ताशे को ख़त्म करने के लिए आए थे, म्यूज़िक को ख़त्म करने के लिए आए थे। और आज हमारा हाल ये है कि हम ढोल ताशे के साथ मुहर्रम के महीने में गली कूचों में निकल रहे हैं। देखना आप अपने महल्ले के अंदर कितने घर ऐसे होंगे, कितने लोग ऐसे होंगे जो ढोल ताशे में मगन होंगे। पिछले साल तो देखा था कि कितने घर ऐसे थे, कितने जवान जवान लड़के ऐसे थे जो ढोल ताशे लेकर घर घर जा रहे थे, बजा रहे थे, इधर से उधर खुराफात कर रहे थे। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों और नौजवान साथियों, ये दीन नहीं है, ये दीन का मजाक है, ये शरीयत नहीं है, ये शरीयत का मजाक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चीज़ों से रोकने के लिए आए थे, इन चीज़ों को मना करने के लिए आए थे। अगर हम इन चीज़ों में मुलव्विस रहे, इन चीज़ों को न छोड़ा, तो हम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दोस्त नहीं, हम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दुश्मन हैं, दीन के दुश्मन हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं। इसलिए हम इन चीज़ों से बाज आ जाएं। जो हमारे पास साफ सुथरा इस्लाम है, साफ सुथरा हमारे पास दीन है, हम उस पर अमल करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जिन लोगों ने सुन्नतें अदा की हों, सुन्नतें अदा कर लें।